देख रहे, मेरा चैनल देख रहे मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਬਹੁਤ प्यार भरी सत श्री अकाल। ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹਾਂ ਰਾਜਮਾ ਦੀ ਸਬਜ਼ੀ। ਰਾਜਮਾ ਦੀ ਸਬਜ਼ੀ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਥੇ ਮੈਂ 2 ਕੱਪ ਰਾਜਮਾ ਲਏ ਹੋਏ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ 3 ਤੋਂ 4 ਘੰਟੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਤੇ ਇਹ ਫੁੱਲ ਕੇ ਡਬਲ ਹੋ ਗਏ ਆ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਬਾਲਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਚਿੱਤਰੀ ਵਾਲੇ ਵਾਈਟ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਰਾਜਮਾ ਆ ਮੈਂ ਉਹ ਲਏ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲਾਲ ਵਾਲੇ ਰਾਜਮਾ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਉਬਾਲਾਂਗੇ। हाँ जी, राजमा उबालण वास्ते इत्थे आपां एक कुकर ले लिया। कुकर दे विच राजमा पा देवांगे। नाल ही आपां इन्हां नूं उबालण वास्ते पानी पावांगे। ते नाल ही आपां 1 चम्मच दे करीब इत्थे नमक पा देवांगे ताकि जिहड़ा नमक है वो अपने राजमा दे विच चंगी तरह रच जावे। ते इहनूं हुण 4 ਤੋਂ 5 सीटी आउण तक आपां इन्हां नूं उबाल लवांगे। हाँ जी, तड़का लगाउण वास्ते राजमा नूं आपां इत्थे कढ़ाई लई है, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਵਾਂਗੇ 3 ਤੋਂ 4 चम्मच आपां तेल दे पा लवांगे। तेल गर्म होण दवांगे पहले। हाँ जी, तेल अपना गर्म हो गया। तेल दे विच पावांगे जीरा ते जीरे नूं आपां 1 मिनट वास्ते इत्थे रोस्ट कर लवांगे हल्का जिहा। जीरा अपना तड़क गया। नाल ही आपां पावांगे अदरक ते लसन दा पेस्ट। ये फ्रैश पेस्ट है, हल्का जिहा क्रश कीता होया है। इहनूं तुसीं चाहो ते जिहड़ा पेस्ट ते जिहड़ी प्यूरी हुंदी है वो भी पा सकदे हो। लसन दा आपां कच्चापन कड्ढना है इत्थे। हाँ जी, लसन अदरक अपना ब्राउन हो गया, चंगी तरह भुज गया। इत्थे आपां पावांगे प्यूरी कीते हुए प्याज। प्याज़ों भी अपने नूं चंगी तरह आप ब्राउन होने तक भुन लवांगे। दो मिनट वास्ते आप प्याज नूं भुन लिया तो प्याज देखो ब्राउन कलर के विच हो गया, चंगी तरह भुज गया। इस स्टेज से आप पावांगे प्यूरी किए हुए टमाटर। मैं ये विच हरी मिर्च भी विच ही पीस लई सी। दोवां चीज़ों नूं आपां चंगी तरह पीस के हुण इहदे विच तड़के दे विच भुन लवांगे। ते नाल ही आपां हुण टमाटर पाया। आपां इत्थे पा देवांगे नमक। नमक आपां राजमा नूं उबालण लगे भी पा लिया सी। नमक पहले पाउण दे नाल अपना जिहड़ा तड़का है वो बहुत छेती भुजदा है। हाँ जी, टमाटर भी अपना चंगी तरह पक गया है। इनू मैं 4 ਤੋਂ 5 मिनट तक पकाया सी। हुण आपां गैस दा फ्लेम इत्थे हौली कर देवांगे। तो आपां पावांगे सुक्के मसाले। सुक्के मसालियां दे विच पावांगे हल्दी, कसूरी मेथी ते गरम मसाला। नाल ही 1 चम्मच के करीब आपां इत्थे पावांगे कश्मीरी लाल मिर्च। ये तिखी नहीं हुंदी पर इहदा रंग बहुत सोहना आंदा सब्जी दे नाल। धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, मसालियां नूं भी तड़के दे विच आपां चंगी तरह पहले पका लवांगे। सुक्के मसाले भी आपां चंगी तरह भुन लए हैं। हुण इत्थे पावांगे आपां थोड़ा जिहा पानी ताकि मसाले जिहड़े आ वो अपना असर चंगी तरह छड्ड देण तड़के दे विच। इन्हां नूं भी चंगी तरह हिला के आपां भुनदे रहांगे। इस तरह तड़का अपना चंगी तरह रेडी हो गया है, भुज गया है, बहुत सोहना कलर आ गया तड़के दे उत्ते। हुण आपां पावांगे इहदे विच अपने उबले हुए राजमा। हाँ जी, राजमा पा के आपां अपने हुण तड़के दे विच चंगी तरह हिला लवांगे। तुहानूं इहदी ग्रेवी किन्नी क संघणी चाहीदी है तुसीं उहदे अनुसार इहदे विच पानी पा सकते हो। इहनूं हुण आपां इसे तरह ही 5 मिनट वास्ते उबलन देवांगे। हाँ जी, 5 मिनट हो गए आ। आपां देखदे हां अपनी सब्जी दे की हाल आ। वाओ, देखो किन्नी वधिया अपनी सब्जी दा रंग आया वा, किन्नी वधिया सब्जी अपनी बन के तैयार हुई आ। देखो सब्जी अपनी बिल्कुल रेडी है।
ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਸਰਵਿੰਗ ਬਾਉਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਲਓ ਜੀ, ਦੇਖੋ ਆਪਣੀ ਗਰਮਾ ਗਰਮ ਰਾਜਮਾ ਦੀ ਸਬਜ਼ੀ ਬਣ ਕੇ ਤਿਆਰ ਆ। ਕਿੰਨਾ ਵਧੀਆ ਰੰਗ ਆਇਆ ਵਾ, ਗ੍ਰੇਵੀ ਵੀ ਕਿੰਨੀ ਇਹਦੀ ਥਿਕ ਬਣੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਬਜ਼ੀ ਬਣੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮਨਪਸੰਦ ਦੇ ਰਾਜਮਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਚਾਵਲ ਤੇ ਜਾਂ ਰੁਮਾਲੀ ਰੋਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਖਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਦੀ ਇਹ ਵਾਲੀ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਲੱਗੀ? ਜੇ ਪਸੰਦ ਆਈ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ, ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਓ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਵਾਲੀ ਮੇਰੀ ਇਹ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ। ਤੇ ਮਿਲਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਨਵੀਂ ਰੈਸਿਪੀ ਦੇ ਨਾਲ। ਤਦ ਤੱਕ ਦੇ ਲਈ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।